السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. تمام تعریف حمد و ثنا اس رب الجلال کے لیے سزاوار ہے جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک اور فرما روا ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق ہے. درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 میں نے پڑھی ہے اور اس میں مسلمانوں کو آگاہ کیا گیا ہے. وہ مسلمان، وہ اہل ایمان جو مسلمان اور مومن تو ہیں لیکن دین اسلام ان کو پسند نہیں. مسلمان ہیں لیکن اسلام ان کو پسند نہیں، اللہ تعالیٰ کے احکام ان کو پسند نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ان کو پسند نہیں، اسلامی قانون ان کو پسند نہیں. مسلمان رہنے کے باوجود یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مسلمان ہونا ہماری ترقی کی راہوں میں رکاوٹ. ہم مسلمان ہیں نا، اس لیے ہم یہ نہیں کر سکتے، ہم وہ نہیں کر سکتے. جو غیر مسلم لوگ ہیں ان کے لیے ساری راہیں کھلی ہوئی ہیں، ان کے لیے حلال و حرام کی کوئی رکاوٹیں نہیں ہیں. جیسے چاہے جیو، جو چاہے کماؤ، جو چاہے کھاؤ، جیسے چاہے رہو، جیسے چاہے شادیاں نکاح کرو، زنا کرو، سود کھاؤ، شراب پیو، جو چاہے کرو، ان کو کوئی رکاوٹ نہیں. ہم بول تو مسلمان ہیں بھائی، ہمارے کو اتنی رکاوٹیں ہیں. اور ایسے بات کرتے ہیں جیسے پکے مسلمان ہیں اور پورے اسلام میں پابند ہیں، ایسی بات کر. حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ ہے جو اسلام پر عمل پیرا نہیں ہے. برائے نام چند چیزیں ان کی زندگی میں نظر آتی ہیں جو مسلمان ہونے کی علامت ہے. نام مسلمان رکھ لیا، ختنہ کرا لیے، بچہ پیدا ہوا ادا دے دیے، عقیقہ کر لیے بڑے احترام سے، نہیں ہوا تو شادی یہ وقت تو بھی کر لی، اور پھر جمعے کو جمعہ نماز پڑھ، رمضان میں کچھ تھوڑے بہت روزے رکھ لیے کبھی کبھار، کچھ دن تراویح پڑھ لیے، کبھی کبھی زیارت چہل میں جا کے تھوڑا قرآن پڑھ لیے، یا پھر بچپن میں پڑھے تھے تو مرے تک نہیں پڑھے. نکاح مسلمانوں کے جیسا خاجی صاحب کو بلا کے کرا لیے. بس یہ چند چیزیں ہیں جو علامتی طور پر مسلمانوں میں آئے. اس سے ہٹ کر بہت سارے وہ احکام جو اللہ اور اس کے رسول نے مسلمانوں کو دیے ہیں، ان پر مسلمانوں کی بڑی تعداد عمل پیرا نہیں ہے. یہ عمل نہیں کرنے کی وجہ سیدھی سیدھی یہ ہے کہ وہ چیز ہم کو پسند نہیں، اس لیے اس پہ عمل نہیں کرتے. معلوم ہے یہ کہ
कि ये जो काम हम कर रहे हैं ये इस्लाम के खिलाफ है, फिर भी उसको करते हैं। तो ये जो सूरत हाल है कि नाम मुसलमान का है, कानूनन मुसलमान है, लेकिन इस्लाम के बेशुमार अहकाम पर अमल नहीं करता है, तो गोया कि वो जाहिर में तो मुसलमान है लेकिन इस्लाम और दीन और ईमान उसके दिल में नहीं है। लोगों में बहुत से ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि हम मोमिन हैं, अल्लाह पर ईमान लाए, आखिरत पर ईमान लाए, लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वमा हुम बिमुमिनीन, लेकिन वो मोमिन नहीं है। ये सूरत हाल अक्सरियत की है। तो ऐसे लोग जो ईमान लाने का दावा करते हैं लेकिन इस्लाम उनको पसंद नहीं है, अंदर से वो इस्लाम को खैरबाद कह चुके हैं, नऊज़ुबिल्लाह। बाद लोगों की ज़िंदगी में तो एक ऐसा मरहला आ जाता है कि वो खुल्लम खुल्ला इस्लाम का इनकार कर रहे हैं, बोल देते हैं कि भाई अब हमारा इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है और हम दीन को छोड़ चुके हैं, अब हम काफिर हो गए हैं। नतीजे में गैर मुसलमानों से शादियां करते हैं, इस्लाम के ख़िलाफ़ अपनी ज़ुबान से जहर उगलते हैं, पर्दे के निज़ाम के ख़िलाफ़ बात करते हैं, सूद के निज़ाम के ख़िलाफ़ बात करते हैं, सुन्नतों का मजाक उड़ाते हैं, मुसलमानों की जितनी अलामतें और अहकाम हैं उसके ख़िलाफ़ गुफ्तगू करते हैं। ये मरहला उनकी ज़िंदगी में आता है, गोया कि वो काफिर हो चुके हैं। अब जो आदमी इस्लाम को छोड़कर काफिर हो गया, पहले मुसलमान था अब काफिर हो गए, उसको मुर्तिद कहते हैं, मुर्तिद इस्लाम से फिर गया। तो अगर इस्लामी हुकूमत है तो मुर्तिद को तो सिर्फ कत्ल किया जाएगा, दूसरी कोई सज़ा उसके लिए नहीं। इर्तिदाद की सीधी सीधी सज़ा कत्ल है इस इस्लाम में, उम्र कैद नहीं है, कैद नहीं है, घोड़े लगाना नहीं है, जिंदा ही नहीं छोड़ना है उसको, मारी डालने का है, जबकि उसने इस्लाम को छोड़ दिया। अब इस्लामी हुकूमत तो है नहीं, तो इसी सूरत में अल्लाह ताला उसको वार्निंग दे रहे हैं। जो लोग ईमान लाते हैं फिर मुर्तद हो जाते हैं तो अल्लाह ताला का कुछ बिगाड़ते नहीं। وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا, जो कोई अपने पिछले दीन की तरफ लौट जाएगा अल्लाह का कुछ नहीं बिगाड़ेगा, अल्लाह का कुछ बिगड़ने वाला नहीं होगा, क्या उसका खुद नुकसान होगा, दुनिया में जलील व ख़ार होगा और आखिरत में बदतरीन अज़ाब के हवाले किया जाएगा। और दुनिया में तो अल्लाह ताला को दीन इस्लाम कायम रखना है, बाकी रखना है, इस्लाम की बका की खातिर अल्लाह ताला मुसलमानों के मोहताज नहीं है, अल्लाह को कुदरत हासिल है, वो दूसरी कौम को लाएगा। अब जो दूसरी कौम आएगी, मुसलमान इस्लाम से बेजार, अब इस्लाम को छोड़ के काफिर होने का ऐलान तो नहीं कर रहे हैं लेकिन इस्लाम पर अमल नहीं कर रहे हैं, तो पहले मुसलमानों को काफिरों से जूते खिलाएगा, जालिम हुक्मरानों को इनके ऊपर मुसल्लत करेगा, वो इनकी खूब पिटाई करेंगे, फिर इनको सफ़े हस्ती से अल्लाह ताला मिटा देगा, फिर वही लोगों को अल्लाह ताला इस्लाम की तौफीक दे सकता है या कोई दूसरी कौम को ला सकता है। चूँकि मुसलमानों ने अपनी ड्यूटी अंजाम नहीं दी, जो जिम्मेदारियां उनकी थी उसको पूरा नहीं किया, तो अल्लाह ताला दूसरी कौम को लाने पर कादिर है। जब दूसरी कौम को अल्लाह ताला लाएंगे तो उनके अंदर क्या सिफात होंगी, वो अल्लाह ताला के दीन की खातिर कैसे काम करेंगे, उसका बयान इस आयत के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया है। अब जब कभी हम किसी तंबी और वार्निंग का तज़किरा करते हैं
کہ قرآن میں دیکھو ایسا کہا گیا ہے کہ تم اگر اسلام پر عمل نہیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ تم کو ہٹا کے دوسری قوم کو لائے گا. حدیث میں آیا ہے کہ قیامت کے قریب ایسے ایسے واقعات پیش آئیں گے. دیکھو اللہ کے رسول کی حدیث ہے, بالکل صحیح ثابت ہو رہی, اسی پہ خوش ہو جاتے لوگ, اسی کو فارورڈ کرتے رہتے. حضور کی پیشن گوئی صحیح ثابت ہو رہی, حضور کی پیشن گوئی صحیح ثابت, وہ تو صحیح ثابت ہوگی, اس میں کوئی شک شبہ ہے نہیں. لیکن سوال یہ نہیں ہے کہ حضور کی پیشن گوئی ثابت ہو رہی یا نہیں ہو رہی, وہ تو ہوگی 100% ہوگی, اس میں کوئی شک شبہ نہیں. لیکن حضور نے جو پیشن گوئی کی یا اللہ تعالیٰ نے جو وارننگ دی, جو ڈرایا ہے, اب سوال یہ ہے کہ اس ڈراوے کا مصداق کہیں ہم تو نہیں بن رہے. وہ عذاب جس سے ڈرایا گیا, اس عذاب کی مار میں ہم تو نہیں آ رہے. یہ جو ڈراوا ہوتا ہے, جو پیشن گوئیاں ہوتی ہیں, یہ اس لیے ہے کہ ہم سدھریں. پیشن گوئی کی تصدیق کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ڈراوے کو سچ مان کے اس کو خالی عقیدت سے چومنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ تو ہے اپنی جگہ, اللہ کا قانون اپنی جگہ فکس ہے, وہ کام کرے گا. لیکن سوال یہ ہے کہ اللہ کے اس عذاب کی زد میں کہیں ہم تو نہیں آ رہے. ڈرنا اس بات کا ہے کہ وہ زد میں ہم تو نہیں آ رہے. قیامت کی جو علامات بیان کی جا رہی ہیں, تو قیامت کی علامتیں اگر ہماری زندگی میں, ہماری لائف میں, ہماری پرسنالٹی میں, ہماری ذات میں, ہمارے گھر میں, ہمارے معاشرے میں, ہمارے محلے میں, ہمارے شہر اور ملک میں اگر ظاہر ہو رہی ہے, تو اس کی رات ذمہ داری ہمارے اوپر ہے. تو جو عذاب آئے گا, جو اللہ کا غضب نازل ہوگا, اس غضب کی زد میں ہم خود آ رہے ہیں. وہ پیشن گوئی اپنی جگہ درست ہے, وہ ہوگی, لیکن ڈرنا اس بات کا ہے کہ اس مصیبت سے بچنے کی ہم نے کیا کوشش کی, اللہ کے غضب کو دعوت دی ہے یا اس کو روکنے کی کوشش کی ہے. سوال یہ ہے. تو آج کے دور میں بہت سارے موقعوں پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ لوگ قیامت کی نشانیوں کو لیتے ہیں, پڑھتے ہیں احادیث میں, لوگوں کو فارورڈ, دیکھو بھائی یہ تو اللہ کے رسول کا بیان کردہ معاملہ ہے, یہ تو سچ ہوگا, بالکل ہوگا, تو اس کو اپن روک نہیں سکتے. یہ ذہن بنا ہوا ہے لوگوں کا, ذہن یہ بنا ہوا ہے کہ یہ رسول اللہ کا یا اللہ کا فرمان ہے تو اس کو تو ہم روک نہیں سکتے. یہ ذہن غلط ہے. ہونا یہ چاہیے کہ جب یہ ارشاد فرمایا گیا ہے, یہ پیشن گوئی ہے, یہ عذاب کا ڈراوا ہے, تو میں اور آپ اور ہم سب مل کر اور پوری امت مل کر اس عذاب کو روکنے کے لیے کیا کر رہے ہیں, اس عذاب کو روکنے کی کیا تدبیر کر رہے ہیں, اس پیشن گوئی سے بچنے کی کیا تدبیر کر رہے ہیں. میں بچوں, میری آنے والی نسلیں بچیں, پوری امت بچے, بچانے کے لیے کہا گیا ہے, صرف تصدیق کر کے فارورڈ کر کے اپنے آپ کو علیحدہ کر لینے کے لیے نہیں کہا گیا. سوچ اور فکر کا یہاں پر بہت بڑا مغالطہ ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول نے کہہ دیا تو ہوں گا بھائی, کیسا بھی اب قیامت آئیں گے, نہیں یہ نہیں ہے, بلکہ اس کو روکنے کی تدبیر بھی ہے آپ کے پاس. اس تدبیر کو اختیار کر کے آپ کو روکنا ہے اس عذاب کو, اس غضب کو, اس مصیبت کو, اس پریشانی کو, تو خود بھی دنیا میں عزت دار زندگی گزارو گے اور آخرت میں اللہ کے بڑے اجر و ثواب کے مستحق بنو. اگر خالی یہ سوچ لے کے بیٹھ گئے کہ بھائی یہ تو ہونے والا ہے, یہ اللہ نے فرمایا ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا ہے, اپن کیا کر سکتے بول کے بیٹھ گئے, تو پھر عذاب کے شکار ہوں گے, دنیا میں ذلیل و خوار ہوں گے, آخرت میں بدترین عذاب حصے میں آئے گا. اس لیے چوکنا رہنا ہے, عمل کرنے کی سوچنا ہے. ہمارا حال یہ ہے کہ صرف عقیدت کے پجاری ہیں ہم لوگ. عقیدت ایسی ہے کہ سچا مان لیے, دوسرے لوگوں کو بتا دیے اور خاموش بیٹھ گئے. تدبیر, عمل, عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. عمل کے میدان میں کچھ نہیں ہے, صفر بلکہ منفی ہے, تو نتیجہ کہاں سے آئے گا؟ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو متنبہ کیا, وارننگ کی
उनको बता दिया खोल खोल कर, या अय्युहल लजीन आमनु मन यर्तद्द मिनकुम अन दीनिही, ईमान वालों तुम में से अगर कोई अपने दीन से फिर जाएगा, फसौफ यातिल्लाहु युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु, तो अल्लाह ताला दूसरी कौम को लाएगा, अल्लाह उनको चाहेगा वो अल्लाह को चाहेंगे, अल्लाह उनसे मोहब्बत करेगा वो अल्लाह से मोहब्बत करेंगे। पहली दूसरी दो सिफतें इस आयत के हिस्से में ये बयान की गई हैं कि जब दूसरी कौम को अल्लाह लाएगा, हमको हटाएगा, जो मुसलमान होकर इर्तदाद इख्तियार करते हैं, अमल के मैदान में पीछे रह जाते हैं, तो अल्लाह को हमारी ज़रूरत नहीं है, तो अल्लाह दूसरी कौम को लाएगा। उस कौम की पहली सिफत ये है कि युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु, अल्लाह खुद उनसे मोहब्बत करेगा पहली सिफत, वो भी अल्लाह से मोहब्बत करेंगे दूसरी सिफत, और फिर क्या होगा, अज़िल्लतिन अलल मुमिनीन इज़्ज़तिन अलल काफिरीन, वो लोग नए लोग जो आएंगे, अल्लाह के वो बंदे जिनको अल्लाह ने नेक तौफीक दे दी, वो लोग मुसलमानों से नरमी का मामला इख्तियार करेंगे, काफिरों से सख्ती का मामला इख्तियार करेंगे। अज़िल्लतिन अलल मुमिनीन इज़्ज़तिन अलल काफिरीन, मुसलमानों से नर्म खो होंगे और काफिरों से सख्ती से निमटने वाले होंगे। फिर आगे उनकी मज़ीद सिफात ये बयान की गई, युजाहिदून फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करेंगे। कहाँ है अल्लाह के रास्ते का जिहाद, तलाश कीजिए, पूरी दुनिया में सवों करोड़ मुसलमान, 200-250 करोड़ मुसलमान, कहीं पर युजाहिदून फी सबीलिल्लाह की कोई नज़ीर है? अगर कहीं है भी तो दुनिया ने उनको सिर्फ दहशतगर्द और टेररिस्ट का नाम देकर इतना बदनाम करके रखा है कि कोई इस हिस्से में इस मामले में सोचने की भी हिम्मत नहीं कर सकता। युजाहिदून फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जिहाद कहाँ है पूरी मिल्लत के अंदर, कौन कर रहा है? बहुत ख़तरनाक सवाल है। जो लोग नए आएंगे अल्लाह के चुनिंदा, जिनसे अल्लाह मोहब्बत करेगा वो अल्लाह से मोहब्बत करेंगे, मुसलमानों से नरमी अख्तियार करेंगे, काफिरों से सख्ती से निमटेंगे, तो वो लोग क्या करेंगे? युजाहिदून फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करेंगे। जब अल्लाह के रास्ते में जिहाद करेंगे तो लोग उनको ताने देंगे, फिर ये क्या कर रहे हैं, अरे मुत्साह वसनत को बोलो, अरे मुत्साह वसनत को बोलो, ऐसा मत करो, ऐसा मत करो, अरे पकड़ लेंगे, केस बुक हो जाएगा, फला हो जाएगा, ऐसा डराते हैं लोग। जो लोग अल्लाह के रास्ते में डट जाते हैं, वला यखाफून लौमत लाइम, उनकी एक सिफत ये भी होगी कि लोगों के लान तान से वो लोग डरेंगे नहीं। अल्लाह के रास्ते में जिहाद करेंगे तो लोग बहुत डराएंगे, बहुत भक्तियाँ कसी जाएंगी उनके ऊपर, बहुत बुरी भली बातें उनके साथ की जाएंगी, डिस्कशन ऐसे होंगे कि जालिम और काफिर और दुश्मन तो इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ 2400 घंटे जहर उगलते हैं, और उनके मुकाबले में कोई मुसलमान अगर एक बयान भी छोटा मोटा दे देता है, एक जुमला सख्त कह देता है, तो पूरी मीडिया के ऊपर चर्चा होता है कि उन्होंने विवादित बयान दे दिया, विवादित विवादित बयान, विवादित, ऐसा पुकारते हैं, ऐसा लाते हैं जिसके, अरे तुम रात दिन 2400 घंटे जहर उगल रहे हो, ये मस्जिद में पूजा, वो मस्जिद में पूजा, यहाँ मूर्ति वहाँ मूर्ति, इसको हड़प लेंगे, उसको हड़प लेंगे, पर्दा तुमको नहीं समझ में आता, हिजाब के ऊपर बहस कर रहे हैं, औरतों की इज्जतें लूटेंगे, कितना जहर उगलते हैं कि मुसलमान औरतों को कब्रों से निकाल कर उनके साथ रेप करेंगे, ये कोई विवादित बयान नजर नहीं आता मीडिया को। और कोई मुसलमान सिर्फ इतना कह दिया, परसों जमीयतुल उलमा की मीटिंग में जमीयत के सदर ने यह कहा कि अगर तुमको हमारा मजहब और हम पसंद नहीं है तो तुम कहीं और चले जाओ, बस एक जुमला था, हमेशा तो हमको बोलते पाकिस्तान चले जाओ, यहाँ चले जाओ, वहाँ चले जाओ। एक बार एक मुसलमान ने कहा कि अगर तुमको हम पसंद नहीं है तो तुम कहीं और चले जाओ, बस शुरू हो गया विवादित बयान, विवादित बयान, विवादित बयान। तो इतना लान तान, इतनी तान और तशनी, कोई मुसलमान कायद चाहे वो मजहबी हो चाहे सियासी हो, एक बात अपने दिफा में अगर कह देता है
तो मीडिया ऐसा भड़काता है, ऐसा भड़काता है, ऐसा भड़काता है जिसके अंदर, और रात दिन वो लोग जहर उगल रहे हैं, साजिशें की जाती हैं, मस्जिदों पर कब्जे करने के खतरनाक प्लानिंग कर रहे हैं। हद ये हो गई कि अदलिया भी हमारा साथ नहीं दे रहा है, कानून और दस्तूर के खिलाफ फैसले आ रहे हैं, हमारी बुनियादी और फंडामेंटल राइट हमसे खींचा जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद हम कुछ नहीं बोलना और पूरी तरह से उनके सरेंडर हो जाना। और जब कोई एक बात कोई हमारा हायद कह देता है तो उसके ऊपर सारा मीडिया कई कई दिन चिल्लाता रहता है कि उन्होंने विवादित बयान दे दिया, भड़काऊ भाषण दे दिया। ये है लान तान। लेकिन जो लोग हक परस्त होते हैं, जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है, अल्लाह से वो मोहब्बत करते हैं, दीन पर कायम रहते हैं, दुश्मनों का डट कर मुकाबला करने की हिम्मत करते हैं, ला यखौफून लौमत लाइम, वो लोग लानत मलामत करने वालों की परवाह नहीं करते। ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء, ये अल्लाह का फजल है जिसको चाहे अता करता है। والله واسع عليم, अल्लाह ताला बहुत वसी है और बहुत इल्म रखने वाला है। हाज़रीन किराम, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में जब आप हिजरत करके मदीने मुनव्वरा तशरीफ ले गए तो यहूदियों से आपने मुआहदा किया, मदीने के अतराफ के सारे यहूदी कबाइल से आपने मुआहदा किया और कहा कि देखो अब मदीने में हम भी रहते हैं, तुम भी रहते हो, बाहर से अगर कोई मदीने पर अटैक करेगा, चाहे वो तुम पर अटैक करे, चाहे मुसलमानों पर अटैक करे, हम पर कोई अटैक करेगा तो तुम भी हमारा साथ देना, तुम पर अटैक करेगा हम भी तुम्हारा साथ देंगे। दोनों ने वादा कर लिया, लेकिन ये यहूदी कौम शुरू से मुसलमानों की बदतरीन दुश्मन, और उन्होंने इस माहदे को कर तो लिया, निभा नहीं सके। खुफिया तौर पर मुशरिकी ने मक्का को ख़त लिखकर मदीने पर अटैक करने की दावत दी। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि यहूदियों ने माहदा तोड़ दिया है और हमारे साथ खुफिया साजिशें कर रहे हैं हमारे ख़िलाफ़, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को भेजा और कहा कि जो यहूदी कबाइल ऐसी हरकतें कर रहे हैं उनको पाबंद किया जाए और उनके ऊपर पाबंदियाँ लगाई गईं। आज मुसलमान कौम पर, मुसलमान ममालिक पर, बैनुल अक़वामी सतह पर सैंक्शंस लगाए जाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों पर सैंक्शंस लगाए और उनको मुकादया किया। उसके बाद कुरान मजीद में वो आयतें नाजिल हुई जिसमें यहूद और नसारा से पक्की और गहरी दोस्ती करने से मना कर दिया। ये साजिशें होती हैं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों को टाइट किया, यह है जिहाद करना। जब कोई इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ, कोई भी इस्लामी बुजुर्ग हस्तियों के खिलाफ गुस्ताखी करता है तो मुसलमानों के ऊपर ये जिम्मेदारी आयद होती है कि उसको टाइट करें जो भी उनके पास सोर्सेस हैं। जैसे कि गुज़िश्ता हफ्ते देखा गया कि एक जालिम ने एक टीवी चैनल पर हुजूर की शान में गुस्ताखी की, तो अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी बहुत जान है हैदराबाद के अंदर। तमाम तंजीमों के जिम्मेदारों ने पुलिस कमिश्नर से नुमाइंदगी की और को रोकने की कोशिश की। ये एक बहुत ही मामूली सी कोशिश है, गनीमत है, इतना तो किया कम से कम गनीमत है। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि हम घरों में बैठे रहे आराम से, उधर हुजूर की शान में गुस्ताखी हो रही है और हम अपनी शादियों में बाजे बजा रहे हैं, नाच रहे हैं, डांस कर रहे हैं, घोड़े पे गधे को बिठा के डांस कर रहे हैं और हंगामे दावतों के चल रहे हैं। मुसलमानों में जर्रा नाम का कोई शौर नहीं। मस्जिदें मिसमार की जा रही हैं, कितनी मस्जिदें वीरान हैं, बड़ी बड़ी मस्जिदों के ओर अटैक, और शायद कल की बात है, कल होने वाला है, कर्नाटक की जामा मस्जिद के अंदर पूजा करने का उन्होंने प्लान बनाया है और पूरे मुल्क से लोगों को जमा कर रहे हैं, पता नहीं क्या होगा। बाबरी मस्जिद गई और ज्ञानवापी मस्जिद का मसला चल रहा है, अब एक के बाद एक मसाजिद दाव पर लगी हुई है। जामा मस्जिद दिल्ली के ऊपर उन्होंने अपना दावा पेश किया है। इतनी जहरीले बातें और इतने गुमराह कुन मसाइल चल रहे हैं। जालिम दुश्मन अपने अजायम में मुत्तहिद है, तेजी से आगे बढ़ रहा है। मुसलमानों का हाल ये है कि अभी तक नमाज की पाबंदी जारी नहीं हुई हमारी जिंदगी। अब
उलमा से, खतीबों से, कायदीन से हम लोग बड़ी बड़ी उम्मीदें रखते हैं। क्या कर रहे हैं यूँ, क्या कर रहे हैं क्या कर रहे हैं, खतीब हजरात क्या कर रहे हैं, उलमा क्या कर रहे हैं, कायदीन क्या कर रहे हैं, फला तंजीमें क्या कर रही हैं, आप क्या कर रहे हैं? आराम से सो रहे घरों में, रात भर साचक में, मेहंदी में, वलीमे में, शादी में जग रहे हैं और सुबह तान के सो रहे हैं, घंटों नाच रहे बाजे लेके शादियों के अंदर। जब इस तरह से बाजे ढोलों पर बजाओगे तो अल्लाह ताला जालिमों को मुसल्लत करेगा और वो तुम्हारा बाजा बजाएंगे और बजा रहे, जरा शोर नहीं। अरे अफसोस, कितना अफसोस, क्या कहें हमारी कौम को समझ में नहीं आता, क्या कहा जाए। निकाह होता है मस्जिद में, ईमान अफरोज बयान, दोनों खानदानों की तारीफ, चोटी के उलमा का बयान हमने सुना है, देखा है, और फिर शादी खाने में गए तो नौशा सज धज के बाजा बजाते आ रहे। आधा घंटा पहले बयान हुआ और आधे घंटे में भी बयान का कोई असर नहीं है, फिर वही तूफान बदतमीजी सजा हुआ है शादियों के अंदर, तो सुधरने का नाम कहाँ है? ये सब दिखावा है, ये सब मुनाफिकत है। मस्जिदों में निकाह मुनाफिकत की बुनियाद पर हो रहा है, इसमें इल्ला माशाल्लाह एक आध होगा कोई सच्चा होगा, लेकिन अक्सर व बेशतर। और अब तो भाई जोहर में निकाह कर रहे हैं, जुम्मे की नमाज में निकाह, अब रात में बुला रहे हैं खाने को, अरे ये कौन सा तुम दिन भर तुम्हारे पीछे फिरते रहे ना, एक ही वक्त में निकाह करो, एक ही वक्त में दावत करो, कर रहे तो असल तो दावत की जरूरत ही नहीं है। लेकिन एक तमाशा, पहले असर में निकाह हो रहा था, ईशा में दावत, अब जोहर में निकाह हो रहा, ईशा में दावत, ये क्या है? मन मानी चल रही है, कोई पुरसन हाल नहीं है। तो अब सूरत हाल ये है कि ना हम नमाज में पूरे, ना निकाह की महफिलों में पूरे, ना दावतों के अंदर कोई इस्लामी अकदार, और फिर रास्ते रोकने का जो तरीका है, अल्लाह अकबर। अभी गुज़िश्ता हफ्ते की बात है, सामने इतनी बड़ी रोड रोक दिए साहब, अब लोग बोलते हैं मेरे मोल साहब आप बोलिए, मैं बोलता हूँ, बोलना यहाँ ठहर के तो आसान है, लेकिन वहाँ जाके कौन रोके? क्या हुआ, एक तो शादी की तकरीब थी, दूसरा ये हुआ कि हादसे में साहब का इंतकाल भी हो गया, लड़की के वालिद का इंतकाल हो गया। अब ऐसा बयान करते हैं मोल साहब, ऐसी ऐसी मुसीबत है, आप कुछ भी रखो बोलो, ठीक है भाई मुसीबत है अपनी जगह, अल्लाह आपके हाल पर रहम करे, अगर शादी है तो अल्लाह बरकत दे, अगर कोई हादसा हो गया है तो अल्लाह सबर दे, मगर ये क्या है लोगों को तकलीफ दे रहे आप कि डेरा डाल के तीन चार दिन तक के पूरा रास्ता रोक रहे, लोग इधर से उधर फिर रहे, उधर से उधर फिर रहे, वहाँ गए तो एक रास्ता बंद, यहाँ गए तो एक रास्ता बंद। बात दरअसल ये है कि चाहे वो हमारे घर में खुशी का मौका हो, चाहे गम का मौका हो, मगर हम लोग रास्ता घेर के लोगों को तकलीफ देने के आदि हो गए। हर आदमी के अंदर बददीनी लोगों को तकलीफ देने का मादा पाया जाता है, नतीजा ये है कि कौम परेशानियों से गुजर जाती है। तो हाजरीन किराम, थोड़ी सी ताखीर हुई जिसके लिए मैं माजरत खा हूँ, अर्ज करना यह है कि हम अपने आप को सुधारें, अगर हम दीन इस्लाम को मजबूती से नहीं पकड़ते हैं तो अल्लाह हमारा मोहताज नहीं है, हम दुनिया में जलील व ख़ार होंगे, आखिरत में अज़ाब हमारे हिस्से में आएगा। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह दूसरी कौम को लाएगा, उनसे अल्लाह मोहब्बत करेगा, वो अल्लाह से मोहब्बत करेंगे, मोमिनीन के मामले में नरम खो होंगे, जालिमों काफिरों के ऊपर सख्त गिर होंगे, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करेंगे और लोगों के लान तान की कोई परवाह नहीं करेंगे। ये अल्लाह का फजल है जो उनके ऊपर होगा, अल्लाह बड़ा वसी इल्म रखने वाला है। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक इनायत फरमाए। وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين।